नमस्ते दोस्तों, मैं आपको एक नई कहानी सुनाने वाला हूँ। उसका नाम ब्रदर्स एंड गुडनेस, भाई और अच्छाई। आप उसको सुनते सुनते पढ़ सकते और पढ़ते पढ़ते सुन सकते। तो फिर आप रेडी हो सुनने के लिए? एक दिन दो भाई समुद्र के किनारे टहल रहे थे। वन डे टू ब्रदर्स वर वॉकिंग बाय द सी। अचानक दोनों में किसी बात को लेकर बहस हो गई। Suddenly, both of them got into an argument about something. बहस इतनी बढ़ गई कि बड़े भाई ने छोटे भाई को थप्पड़ मार दिया। The argument escalated so much that the elder brother slapped the younger brother. इस पर छोटे भाई ने कुछ नहीं कहा, बस उसने रेत पर लिख दिया कि मेरे भाई ने आज मुझे मारा। The younger brother did not say anything on this. He just wrote on the sand that my brother slapped me today. अगले दिन दोनों फिर से समुद्र किनारे घूमने के लिए निकले। The next day, both of them again went out for a walk on the beach. छोटा भाई समुद्र में नहाने लगा। नहाते नहाते अचानक वह डूबने लगा। The younger brother started bathing in the sea. While bathing, suddenly he started drowning. उसे डूबता देख बड़े भाई ने समुद्र में छलांग लगा दी और उसे बचा लिया। Seeing him drowning, the elder brother jumped into the sea and saved him. इस बार छोटे भाई ने एक पत्थर पर लिखा कि आज मेरे बड़े भाई ने मुझे डूबने से बचाया। This time the younger brother wrote on a stone that today my elder brother saved me from drowning. बड़ा भाई यह सब देख रहा था। छोटे भाई से उसने पूछा, कल जब मैंने तुम्हें मारा तो तुमने उसे रेत पर लिखा, लेकिन आज जब तुम्हें डूबने से बचाया तो तुमने उसे पत्थर पर लिखा, ऐसा क्यों? Big brother was watching all this. He asked the younger brother, yesterday when I slapped you, you wrote it on the sand, but today when I saved you from drowning, you wrote it on the stone. वैसो, छोटे भाई ने उससे कहा, जब हमें कोई दुख दे तो उसे रेत पर लिख देना चाहिए ताकि वह जल्दी मिट जाए, लेकिन अगर हमारे लिए कोई कुछ अच्छा करता है तो उसे पत्थर पर लिखना चाहिए ताकि हम उसे कभी भूल ना सके। The younger brother said to him, when someone hurts us, it should be written on the sand so that it disappears quickly. But if someone does something good for us, it should be written on a stone so that we can never forget it.